एवरीवन, मैं आज आपके सामने एक न्यू टॉपिक लेके आई हूँ जिसमें मैं आपको वेंटिलेटर केयर के बारे में बताऊंगी। जैसे जो हॉस्पिटल पेशेंट होते हैं, जो सर्जरी वाले पेशेंट होते हैं, अगर वो वेंटिलेटर में है तो हम उस पेशेंट की केयर कैसे करेंगे ताकि उसे इन्फेक्शन ना हो। तो फर्स्टली जो होता है, जो पेशेंट का बेड होता है वो हमने जो होता है 30 to 45 डिग्री एलिवेट करके रखना है, फ्लैट नहीं रखना है। सेकंड होता है हमने सेडेशन वेकेशन करनी है। सेडेशन वेकेशन का मतलब ये होता है जो सेडेशन चल रही है वो हमने ऑफ ऑन करके देखनी है, कुछ टाइम हमने बंद करके देखनी है कि पेशेंट अपना रिस्पॉन्स कर रहा है, अपने से कुछ एफर्ट्स लगा रहा है। वेंटिलेटर पे पेशेंट होता है उसको गैस की टेबलेट देनी है, जैसे कि होगी पेंटोसिड 40 mg। और जैसे पेंटोसिड 40 mg इंजेक्शन भी होता है, हम अगर वेंटिलेटर पे है हम इंजेक्शन ही देंगे इंट्रावेनस। तो हमने वो चेक करना है कि वो चल रहे हैं, पेशेंट को नहीं चल रहे हैं। और पेशेंट जो होता है वेंटिलेटर पे जब पेशेंट होता है तो मूवमेंट नहीं करता है, तो उसमें डीप वेन थ्रोम्बोसिस होने के चांसेस होते हैं। इसलिए हमने जो रेंज मोशन एक्सरसाइज करवानी है, पेशेंट की फिजियोथेरेपिस्ट करवानी है, पेशेंट का जो लेग्स होते हैं उनमें डीबीटी मशीन लगानी है ताकि वो लेग्स की वेन्स की मूवमेंट होती रहे, एक्टिविटी होती रहे। इसलिए हम जब ओवर लेते हैं या हम पेशेंट को वॉच करते हैं तो देखना है उसकी जो ईटी है वो कितने नंबर की डली हुई है और कितने नंबर पे फिक्स है, वो हमने डेली चेक करना है। और पेशेंट को जो वेंटिलेटर है, जो सर्किट होता है वो 72 आवर्स के बाद चेंज होना चाहिए। जो HM फिल्टर होता है, जो हमारी फिल्ट्रेशन को, जो सिक्रीशन को फिल्टर करता है, वो डेली 24 आवर्स के बाद चेंज होना चाहिए। तो ये कॉमन चीजें हैं जो हमने चेंज करनी है, जिसके वजह से पेशेंट को जो है इन्फेक्शन ना हो, इन्फेक्शन से बचे। अगर पेशेंट जैसे एडमिट हुआ और वेंटिलेटर पे है, उसके 2 या 3 डेज बाद फीवर आ रहा है, तो कॉज होता है कि इन्फेक्शन हमारे थ्रू है, जैसे कि हमने हैंड हाइजीन मेंटेन नहीं की है उसकी वजह से। तो हम पेशेंट का जो है ET कल्चर भेजते हैं, तो उससे पता लग सकता है कि इन्फेक्शन किस वजह से हो। वेंटिलेटर का जो इन्फेक्शन होता है अगर 48 घंटे से पहले हो जाता है तो वो होता है कि आउटसाइड जब पेशेंट आया था वो इन्फेक्शन कैरी करके लेके आया था और इधर आके सिम्टम स्टार्ट हुए। और 48 आवर्स के बाद अगर सिम्टम प्रेजेंट हो रहा है, जैसे फीवर आ रहा है, टैकीकार्डिया हो रहा है, तो ये होता है कि हॉस्पिटल एक्वायर्ड इन्फेक्शन है, कि हमारे थ्रू पेशेंट को इन्फेक्शन हुआ, वो आया किसी और बीमारी से था और साथ में जो हॉस्पिटल एक्वायर्ड इन्फेक्शन ले रहा है, हॉस्पिटल से उसे कोई इन्फेक्शन हो गया, तो होता है। तो हमने जो वेंटिलेटर की हैंड वॉशिंग 5 मूवमेंट्स करने हैं, 11 स्टेप जो हमने हैंड वॉश के करने हैं, हैंड हाइजीन मूवमेंट करनी है जो 5 बिफोर टचिंग द पेशेंट, आफ्टर टचिंग द पेशेंट हैंड रब करना है। तो ये नॉर्मल चीजें हैं जो हमें पेशेंट को इन्फेक्शन होने से बचा सकती है। ज्यादा दिन पे अगर पेशेंट वेंटिलेटर पे है तो उसे रिस्क फैक्टर रहते हैं, कॉम्प्लिकेशन रहती है, रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस हो जाता है, पेशेंट को पल्मरी एम्बोलिज्म हो जाता है और जो पल्मरी एडिमा भी हो जाता है। तो हमने चेक करना है कि पेशेंट के एफर्ट्स लग रहे हैं कि नहीं लग रहे हैं। तो हमने वेन ऑफ करने का प्रोसेस करना है, कि वेन ऑफ करने का प्रोसेस करना है, TPs पे डालना है, CPAP पे डालना है। तो वो स्टेप बाय स्टेप नीचे लेके आना है ताकि उसे नेक्स्ट कोई कॉम्प्लिकेशन ना हो, उसे प्रिवेंट करने के लिए हमने वेन ऑफ प्रोसीजर अप्लाई करना है। थैंक यू एवरीवन मेरी वीडियो को देखने के लिए। अगर आपने वेंटिलेटर के केयर के बारे में कुछ भी पूछना हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपके हर एक कमेंट का रिप्लाई करूंगी। थैंक यू एवरीवन।